हम में से बेशतर लोग आराम और सैर तफरीह के लिए साहिल समुंदर पर जाना पसंद करते हैं। आमतौर पर हमने साहिल के किनारे ज़्यादातर सफ़ेद रेत देखी है, लेकिन कर्नाटक में एक ऐसा साहिल समुंदर मौजूद है जिसके किनारे स्याह रेत होती है। शुमाली कन्नड़ ज़िला में वाक़े साहिल समुंदर को माजली का तिलमटी साहिल कहा जाता है। साहिल पर काली रेत देखकर सयाह न सिर्फ हैरत ज़दा होते हैं बल्कि उससे उनकी तफरीह का मज़ा भी दोबाला हो जाता है। ಕಾರವಾರ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ ತಿಲ್ಮತಿ ಬೀಚ್ ಅಂತ ಇದೆ। ಕಾರವಾರ ತಾಲೂಕಿಂದ 8 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ದೂರ ಅಲ್ಲಿ ತಿಲ್ಮತಿ ಬೀಚ್ ಅಂತ ಇದೆ। ಅಲ್ಲಿ तिलमटी साहिल की रेत सियाह है। ಕಪ್ಪು ಹುಸುಗಿನ ये भारत का वाहिद साहिल समंदर है जहाँ रेत सियाह है। ಇಲ್ಲಿ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕ್ಲೀನಿಂಗ್ ಇದೆ। ಇದು ಭಾಳ ದಿನದಿಂದ ಕೇಳ್ಕೊಂತ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ। ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿಯಿಂದ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ ನಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತರ ಜೊತೆಗೆ। ಇಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಡಿದ್ರೆ ತುಂಬ ಖುಷಿ ಆಗ್ತದೆ। तिलमटी साहिल के बारे में एक दिलचस्प हकीकत ये है कि उसके बाएं जानिब माजली साहिल समुंदर है और दाएं जानिब पोलम बीच जो गोवा की सरहद पर है। इन दोनों साहिलों पर सफ़ेद रेत मौजूद है, लेकिन सिर्फ तिलमटी में काली रेत और काली चट्टानें हैं। इसका रंग क्यों काला है अभी तक मालूम नहीं हो सका। ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ, ತುಂಬ ಕ್ಲೀನಾಗಿ ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ। ಒಳ್ಳೆ ಆಕರ್ಷಣೀಯ ಪ್ಲೇಸ್। ये सियाह रेत वाला साहिल हैरत अंगेज़ है। सयाहों के घूमने के लिए ये बेहतरीन मकामात में से एक है। कुदरत की इस खूबसूरती से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए बड़ी तादाद में लोग यहाँ आते हैं। ಜನರಿಗೆ ಗೊತ್ತಾಗೋ ಹಾಗೆ ಮಾಡಬೇಕು। ಎಲ್ಲೂ ಇಲ್ಲ ಇದು ಭಾರತ ದೇಶದಲ್ಲಿ। दूसरे साहिलों के बरअक्स तिलमटी साहिल और पहाड़ी पर पाए जाने वाले पत्थरों के बीच एक गार है। तिलमटी का नाम कोकनी लफ्ज़ टिल्लू से माखूज़ है जिसका मतलब तिल और मिट्टी है। मुख्तलिफ रियासतों के सयाह तिलमटी साहिल की खूबसूरती देखने के लिए आते हैं। तातीलात के दौरान यहाँ सयाहों का हुजूम होता है। समुद्री उलूम से वाबस्ता एक साइंसदान का कहना है कि समुंदर की मजबूत लहरें चट्टानों को तोड़ देती हैं जिनसे रेत को स्याह रंग मिलता है। तिलमटी साहिल पर गुरूब आफताब की खूबसूरत तस्वीर भी निकाली जा सकती है। ये क्रीम रंग की जगमगाती रेत देखना मुख्तलिफ तजर्बा है। रेत को अपने अनोखे रंग देने वाले बहुत सारे चट्टानों पर आराम करने पर ऐसा महसूस होगा जैसे इस मुख्तसर पैदल सफ़र की कीमत वसूल हो गई हो। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV भारत।